अगर आपके बच्चों को सर्दी की वजह से खांसी हो जाती है और बच्चे बहुत परेशान हो जाते हैं, खांसी का क्या होता है कि वो रात को सबसे ज़्यादा परेशान करती है। उस समय आप कुछ नहीं कर पाते क्योंकि रात को तो कोई डॉक्टर भी नहीं मिलेगा। दूसरे को तो ये ऐसा लगे खांसी तो है, क्या दिक्कत है, लेकिन आपकी परेशानी बहुत ज़्यादा हो जाती है। उसमें आप क्या करें, अदरक का रस लें, शहद लें, बराबर बराबर मात्रा में लें और बच्चे को 3-3 4-4 बार करके चटा दें। उसको 3-4 बार लगातार चटाने से 10-10 मिनट के अंतराल में तो उसको बहुत रिलीफ मिल जाएगा और आपका बच्चा चैन की नींद सो जाओगे। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक करें, वीडियो शेयर करें, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करें।